Hello, my dear students. Good morning to all. Today we will start a new lesson, lesson number second, factors and multiples. Factors and multiples. This is a very important lesson. For this lesson, we need multiplication table. If you know multiplication table, then it is this lesson will be easy. Otherwise, it is very difficult to solve the example. We need here only multiplication table, at least 2 to 20. You have to by heart. From today onwards, start by hearting that. Table, multiplication table. So for factors and multiple, at first we have to study factors and then multiples. So for finding factors, we need multiplication table, and while studying multiples means that also we need their multiplication table only. So understood? So which things we have to study? First of all, multiples of a number. After that, properties of multiples and LCM. LCM means least common multiple. Least common multiple, LCM, we have to study. Even and odd number, already we have studied even and odd number, that one. Now, factors of a number, how to find the factors of the given number, that we have to study. Then properties of factors. After that, HCF. HCF means highest common. H means highest common factor or greatest common factor, like that. HCF we have to study, means highest common factor. After that, divisible number. That topic also we have to study. And lastly, prime and composite number. Prime number and composite number already we have studied in 4th standard. Right? All these things we have to study in this lesson. Understood? So, we will study one by one. Now, properties of factors and multiples. First of all, we will study properties of factors and multiples. Properties of factors and what we have to study? Properties of factors and what? Multiples. So here some properties are written there. So first of all, we will study properties of what? Factor. After that, multiples. For factor, if we are finding for example, we are going to find factors of 4. Factors of what? Factors of 4. How to find factors of 4 means? We have to start multiplication table. From 1 to we have to go 4. Now, 4 कौन कौन से टेबल में आता है वो देखना है. 1 से स्टार्ट करना है, कहां तक जाना है? 4 तक. जो नंबर दिया है वहां तक, वो टेबल तक. 1 के बाद 2, 2 के बाद 3, 3 के बाद 4. ये सभी टेबल में आते हैं क्या? 4, वो देखना है. 4 के फैक्टर क्या है? 4 1 जा 4 और 1 into 4 equal to 4. तो 1 आता है 1 के टेबल में. कोई भी नंबर 1 के टेबल में आता है, कोई भी टेबल, कोई भी नंबर, उसको हम 1 के साथ मल्टीप्लाई कर सकते हैं या फिर 1 के टेबल में आता है. 1 डिजिट रो या 2 डिजिट रो. अभी ये 4, 1 हो गया, 1 into 4, 4, 1 into 4, 4, आया है. अभी 2 के टेबल में आता है क्या? 4, 2 के टेबल में नहीं, 2 into 2, 2 into 2 also we are getting 4, so 2 is also the factors of 4, so 2, 3 के टेबल में आता है क्या? 4, 3 1 जार 3, 3 2 जार 6, 3 3 जार 9, 3 के टेबल में 4 नहीं आता, तो उसको छोड़ देने का. 3 के बाद कौन सा नंबर है? फिर 4, 4 के टेबल में आता है क्या? 4, 4 1 जार 4, यानी ये 1 2 और 4 ये क्या हो गए? फैक्टर्स हो गए, 4 के टेबल में आता है. इसलिए यानी इसका मतलब 1 कोई भी नंबर का अगर हम फैक्टर करते हैं तो 1 आता है और वही नंबर भी मिलता है, 4 भी मिलता है. सो व्हाट आर द पॉइंट्स हियर? 1 इज अ फैक्टर ऑफ एवरी नंबर. 1 इज अ फैक्टर ऑफ व्हाट? एवरी नंबर. अंडरस्टूड? 1 कोई भी नंबर का अगर हम फैक्टर फाइंड करते हैं तो 1 आता है. सेकंड पॉइंट, or otherwise 1 into 5 equal to, you know that 1 into 5 equal to 5 only getting, isn't it? So 1 is the factor of every number. Every non-zero, non-zero matlab 0 ko chhod kar, every non-zero number is a factor of itself. Jaisa abhi ye 4 aur 4 dono kya ho gaya uske, every non-zero number is a factor of itself. Koi bhi number ka agar hum factor find karte to answer aate hai idhar, theek hai, wala number aata hai. Isliye every non-zero number is a factor of itself. And second, एवरी नॉन जीरो नंबर इज एटलीस्ट 2 फैक्टर. कभी अभी यहाँ 4 के फैक्टर फाइंड किए हमने, 3 आए, 1 2 3. जहां पर 2 से ज्यादा फैक्टर आते हैं, 3 4, कभी 4 भी आते हैं, 4 5 6 भी ऐसी, यानी 2 से ज्यादा रहे तो वो नंबर बनता है कंपोजिट नंबर. द नंबर विच हैज मोर देन 2 फैक्टर्स आर कॉल्ड कंपोजिट नंबर. सो 4 इज ए कंपोजिट नंबर. अगर 2 के फैक्टर हम फाइंड करते हैं, 2 के 1 के टेबल में आता है 2 के, यहाँ पर क्या हो गया? 2 ही फैक्टर आया, ओनली 2. तो ये 2 हो गया प्राइम नंबर.
जहां पर हमें दो ही फैक्टर मिलते हैं वैसे वाले नंबर को कहा जाता है प्राइम नंबर। अब ये प्राइम नंबर क्यों नहीं है, क्योंकि एक दो तीन फैक्टर आए हैं यहाँ पर, दो से ज्यादा कंपोजिट, कम से कम दो और प्राइम, तो टू प्राइम नंबर है। तो कोई भी नंबर के कम से कम अगर हम फाइंड करते हैं तो फैक्टर दो आते हैं या फिर दो से ज्यादा भी आते हैं, तीन चार पांच भी, इजंट इट, एटलीस्ट टू फैक्टर वी शुड गेट देयर। सो थर्ड पॉइंट इज एवरी नॉन जीरो नंबर हैज एटलीस्ट टू फैक्टर्स, अंडरस्टूड? ये वाले तीन पॉइंट, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड, यू हैव टू राइट आफ्टरवर्ड ऑल दिस पॉइंट्स इन योर नोटबुक। एंड थर्ड फोर्थ पॉइंट एवरी, नाउ ये हो गया फैक्टर्स ऑफ, ये प्रॉपर्टीज ऑफ फैक्टर हो गए। तो पहला वाला प्रॉपर्टी क्या है फैक्टर की, वन इज ए फैक्टर ऑफ एवरी नंबर, वन इज ए फैक्टर ऑफ एवरी नंबर। सेकंड एवरी नॉन जीरो नंबर इज ए फैक्टर ऑफ इट सेल्फ, वो नंबर आता है उसमें फैक्टर फाइंड करते समय। थर्ड एवरी नॉन जीरो नंबर है एटलीस्ट, कम से कम कितने फैक्टर आना चाहिए, दो। तो ये प्रॉपर्टीज ऑफ फैक्टर के हो गए तीन। अभी बचे वाले तीन और कौन कौन से हम देखेंगे, प्रॉपर्टीज ऑफ मल्टीपल्स। नाउ वी विल स्टडी प्रॉपर्टीज ऑफ व्हाट, मल्टीपल्स। अब मल्टीपल्स, प्रॉपर्टीज ऑफ मल्टीपल्स, जैसा भी मल्टीपल्स ऑफ टू, जब मल्टीपल्स ऑफ टू यानी किसका टेबल लिखना है हमें, टू का टेबल, वन इंटू टू इक्वल टू टू, टू का टेबल हो गया, टू इंटू टू इक्वल टू फोर, टू वन इंटू टू इक्वल टू टू, टू इंटू टू इक्वल टू फोर, थ्री इंटू टू इक्वल टू सिक्स, लाइक दैट मेनी नंबर्स वी आर गेटिंग, इज इट। सो वन और ये टू और टू सेम हो गया, यहां पर हम किसका टेबल लिख रहे हैं, टू का, यहां पर भी टू आया, यहां पर भी टू आया। तो पहले प्रॉपर्टी इसमें एवरी नंबर इज ए मल्टीपल ऑफ वन, कोई भी नंबर रहा तो हम उसको वन के साथ मल्टीप्लाई कर सकते, एवरी नंबर इज ए मल्टीपल ऑफ वन, पहला पॉइंट। और दूसरा एवरी नंबर इज ए मल्टीपल ऑफ इट सेल्फ, देखो यहां पर टू है, हम टू का टेबल लिख रहे हैं तो टू भी आया है, यानी इसका मतलब एवरी नंबर इज ए मल्टीपल ऑफ व्हाट, इट सेल्फ, एवरी नंबर इज ए मल्टीपल ऑफ इट सेल्फ, यानी कोई भी नंबर को हम उसी नंबर को, जैसा फाइव इंटू फाइव, एवरी नंबर इज ए मल्टीपल ऑफ इट सेल्फ, फाइव इंटू फाइव ट्वेंटी फाइव, इज इट लाइक दैट। थर्ड जीरो इज ए मल्टीपल ऑफ एवरी नंबर, हम जीरो को कोई भी नंबर के साथ मल्टीप्लाई कर सकते, जीरो इंटू सेवन इक्वल टू जीरो और सेवन जीरो, और सेवन इंटू जीरो इक्वल टू जीरो, जीरो इज ए मल्टीपल ऑफ एवरी नंबर। सो अंडरस्टूड दिस पॉइंट, दिस आर द प्रॉपर्टीज ऑफ व्हाट, मल्टीपल्स, वन इज ए मल्टीपल ऑफ एवरी नंबर, और एवरी नंबर इज ए मल्टीपल ऑफ वन, एवरी नंबर इज ए मल्टीपल ऑफ इट सेल्फ, एंड थर्ड वन इज जीरो इज ए मल्टीपल ऑफ एवरी नंबर। नाउ इवन एंड ऑड नंबर, ऑलरेडी दैट ऑल्सो ओवर, इवन एंड व्हाट, ऑड नंबर, इवन नंबर मतलब क्या है और ऑड नंबर मतलब, इवन नंबर, इवन नंबर, कितना भी डिजिट का नंबर रहा, वन टू थ्री फोर, तो हम कैसे उसको आइडेंटिफाई करेंगे, इवन या ऑड, ऑड नंबर, वंस प्लेस में हमें क्या चाहिए, वंस प्लेस में, इवन नंबर में वंस प्लेस में कौन कौन से नंबर आना चाहिए, जीरो टू फोर सिक्स एट टेन ट्वेल्व लाइक दैट, वंस प्लेस में अगर ये नंबर आते हैं जीरो टू फोर सिक्स एट, ये फिर वो नंबर बनता है इवन नंबर, फॉर एग्जाम्पल 918 वंस प्लेस में, ये पूरे नंबर देखने की जरूरत नहीं, वंस प्लेस में कौन सा है, एट, एट है, एट है, इसलिए ये कौन सा नंबर हो गया 918 इवन नंबर, समझ में आया वैसा। और ऑड नंबर, ऑड नंबर का मतलब इसके अपोजिट वाले नंबर, अब बचे वाले ऑड नंबर में कौन सा चाहिए नंबर हमें, वंस प्लेस में, ऑड नंबर में वंस प्लेस में क्या चाहिए हमें, वंस प्लेस में कौन कौन से नंबर आना चाहिए, वन थ्री फाइव सेवन नाइन, अगर ये नंबर आते हैं वंस प्लेस में तो नंबर बनता है कौन सा नंबर, ऑड नंबर, फॉर एग्जाम्पल 627 वंस प्लेस में क्या है यहाँ पर, सेवन, इसलिए 627 कौन सा नंबर हो गया, यहाँ पर सेवन है वंस प्लेस में, सेवन, ये एक नंबर आया, तो पूरे देखने की जरूरत नहीं, वंस प्लेस में सेवन है इसलिए 627 कौन सा नंबर हो गया फिर, ऑड नंबर। और अदरवाइज इन टेक्स्ट बुक व्हाट इट इज गिवन, इवन नंबर मींस काउंटिंग नंबर दैट आर एग्जैक्टली डिविजिबल बाय टू, या फिर कोई भी इसका हमें कोई भी नंबर को चेक करना है इवन है या ऑड है, अगर उसको क्या करेंगे हम, जैसे अभी 918 ही एग्जांपल ले रहा, 980 अब ये इवन है या ऑड है वो चेक करना है, तो इसको क्या करना होगा,
टू के साथ डिवाइड, क्या करना पड़ेगा चेक करने के लिए, टू के साथ डिवाइड, एक तो ये ध्यान में रखो या फिर उसको डिवाइड करो। हाँ, टू का टेबल एक एक नंबर लो, टू के टेबल में नाइन आता क्या, या फिर उससे कम छोटा वाला नंबर, टू के टेबल में नाइन नहीं आता लेकिन एट आता है क्या, आता है, टू फोर जार एट, टू फोर जार एट, नाउ नाइन माइनस एट व्हाट गेटिंग वन, नाउ टेक दिस वन डाउन, टू के टेबल में इलेवन नहीं आता है लेकिन टेन आएगा, टू फाइव जार टेन आता है टेन, फिर अगेन माइनस वन माइनस जीरो वन, नाउ व्हाट लेफ्ट हियर एट, टू के टेबल में एटीन आता है कि देखो अभी, टू नाइन जार एटीन, रिमाइंडर क्या है एटीन माइनस एटीन जीरो, अगर कोई भी नंबर को अगर टू के साथ डिवाइड करते हैं तो रिमाइंडर जीरो आता है तो वो नंबर बनता है इवन नंबर, अगर जीरो नहीं आया तो फिर वो बनेगा क्या नंबर, ऑड नंबर, समझ में आया, तो इवन नंबर ये एक मेथड है डिवाइड करने की, या फिर वंस प्लेस में ये देखो, ये तो भी देखो नंबर तो आ जाएगा उसमें, समझ में आया, ऑड नंबर में अगर जीरो नहीं आया सपोज वन टू थ्री कोई भी नंबर आने से फिर वो नंबर बनता है ऑड नंबर। काउंटिंग नंबर्स दैट आर एग्जैक्टली डिविजिबल बाय टू आर कॉल्ड हियर, दिस नंबर 918 इज एग्जैक्टली डिविजिबल बाय टू, दैट्स व्हाई हियर वी आर गेटिंग दिस 918 इज एन इवन नंबर। ये डिविडेंट है, ये है डिवाइजर, ये है कोशेंट और ये है रिमाइंडर, इन डिविजन लेसन ऑलरेडी लास्ट ईयर वी हैव स्टडीड, बड़ा नंबर डिविडेंट, ये जो उसको डिविडेंट को जो डिवाइड करे उसको डिवाइजर बोलते हैं, जो आंसर आता है उसको क्या बोलेंगे हम, क्वेश्चन, और जो लास्ट में जो बचा रहे जो आता है उसको क्या बोलने का, रिमाइंडर, अंडरस्टूड। सो एंड ऑड नंबर डेफिनेशन, काउंटिंग नंबर्स दैट आर नॉट एग्जैक्टली डिविजिबल बाय टू आर कॉल्ड ऑड नंबर। सो दिस पॉइंट वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट, एट पॉइंट फ्रॉम हियर टेक्स्ट बुक यू हैव टू राइट, नोट डाउन दिस वन ऑल दिस थिंग्स इन योर नोटबुक, इंपॉर्टेंट है प्रॉपर्टीज, ओके। नाउ टेक्स्ट बुक पेज नंबर लुक दैट 272, डू यू रिमेंबर, ए बी फर्स्ट क्वेश्चन, ए बी फाइंड आउट ऑल द फैक्टर्स ऑफ ए 75, बी गिवन 108। अभी मैं ए करके दूंगा आपको, बी वाला होमवर्क करना है बाद में, कैसे करना है बताना है। 75 के क्या करना है हमें, यहाँ फैक्टर्स फाइंड करना है, फैक्टर्स ऑफ 75 यानी 1 से लेके हमें 75 तक जाना है, कैसा स्टार्ट करो इसको डिवाइडिंग, 75 को कभी भी कहां से स्टार्ट करना है, 1 से, 1 तो आता है उसमें कोई भी नंबर वो फैक्टर फाइंड कर, 1 आएगा जैसे आप 1 × 7 7, ओके 0, अभी ये 5 नीचे ले लो, 1 × 5 5, यानी किसी भी हालत में हमें रिमाइंडर 0 आना चाहिए तो फैक्टर बनता, नहीं तो नहीं, तो यहाँ है 0, इसका मतलब 1 भी फैक्टर है और 75 भी फैक्टर आएंगे उसमें 1, ओके। नाउ अभी 2 से, 2 से डिवाइड करते हैं देखो उसको 75 को, ऐसा पूरा चेक करना है हमें, 2 टू 3 आर 6, देखो अभी एक एग्जांपल बता रहा, 7 − 6 1, नाउ ब्रिंग दिस 5 डाउन, 15 के पास, 2 के टेबल में 15 नहीं आता लेकिन 14 आएगा क्या देखना है, आता है, 2 × 7 = 14, नाउ 15 − 14 5 − 4 1, यानी रिमाइंडर 0 आया कि नहीं आया, इसका मतलब 2 नहीं है फैक्टर, 2 भी नहीं है, 37 भी नहीं, तो नहीं लिखने का यहाँ पर 2, जहां पर रिमाइंडर 0 आता है वही लिखने का, अभी 3 से करके देखने का ऐसा, 3 से आएगा उसमें 3, हाँ 3 × 2 = 6 7 − 6 1, अभी ये 5 ले लो नीचे, ठीक है 3 × 5 = 15 आया है, यहाँ रिमाइंडर 0 आ रहा है, इसका मतलब 3 भी है 25 भी है, तो यहाँ लिखने का 3, समझ में आ रहा है, ऐसा करके करते जाने का 75 तक, अभी 4 डिवाइड करो 75 को, 4 के टेबल में आएगा क्या, 4 × 1 = 4, ओके 7 − 4 = 3 और ये 5, 9 × 4 = 36 फिर 8, 8 × 4 = 32, इसका मतलब यहाँ रिमाइंडर 3 आ रहा है, ये नहीं है 4, ठीक है, अभी 5 से करके देखो, अभी 75 को ऐसे चालू, ये प्रोसीजर चालू रखने का, 5 × 5 = 5, 7 − 5 = 2, ब्रिंग दिस 5 डाउन, 5 के टेबल में 25 आता है, 5 × 5 = 25, समझ में आया, 0 आया एंड 15 भी आएगा, तो यहाँ पर क्या आया, अभी यहाँ पर कौन सा नंबर है 5, 4 क्यों नहीं, क्योंकि रिमाइंडर 0 नहीं आया इसलिए 4 नहीं लिखने का, फिर 5, अब 2 क्यों नहीं लिखा, क्योंकि 2 से हम जब डिवाइड किए उसको रिमाइंडर 0 आया क्या, नहीं आया इसलिए 5, ठीक है। इसके बाद 6 के टेबल में आएगा क्या चेक करो उसमें, 75 6 × 1 = 6 1 5 6 × 2 = 12 6 × 2 = 12, नहीं नहीं आ रहा यहाँ पर, 7 के टेबल में आएगा क्या 75 7 × 77 × 11 77, नहीं आता 7 भी नहीं आता, 8 के टेबल में 75 नहीं आता क्योंकि 7 8 9 8 10 = 80 8 9 = 72 नहीं आता है,
9 के टेबल में 75 आता है कि नहीं, हमें मालूम है टेबल नहीं आता उसमें, 10 के टेबल में 75 नहीं आता, 11 के टेबल में आएगा क्या, नहीं, 12 के टेबल में नहीं आया, हमने देखे यहाँ पर रिमाइंडर जीरो नहीं आया, 12 भी नहीं आया, फिर यहाँ से रिवर्स आने का, 13 के टेबल में आएगा क्या, 75 चेक कर देगा, 13 भी नहीं आता, फिर 15 के टेबल में, ये देखो जब हम 5 × 15 75 आया, और 15 × 5 भी 75 आता है, इसलिए 15 आएगा, 15 16 17 18 19 20 21 22, ये देखो 23 24 25 आया, 25 26 27 28 29 30, इधर अभी एक भी नहीं है एकदम डायरेक्टली, फिर बाद में कौन सा आएगा है ही नहीं, हमने 25 तक चेक किया, उसके बाद कोई भी टेबल में नहीं आता, लास्ट में 75। तो 75 के फैक्टर क्या क्या हो गए, 1, 3, 5, 15, 25, 75, 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो फैक्टर ऑफ 75 ये नंबर मिले, तो इस ढंग से तुम्हें फाइंड करना है फैक्टर, अंडरस्टूड, सो नोट डाउन दैट वन, फाइंड आउट द कॉमन फैक्टर्स ऑफ 45 एंड 90, कॉमन मतलब सेम फैक्टर, 45 एंड 90, पहले हम फाइंड करेंगे फैक्टर ऑफ 45, उसके बाद फाइंड करेंगे फैक्टर्स ऑफ 90, फिर दोनों में कॉमन कौन से आ रहे, कॉमन का मतलब सेम, समझ में आया, अभी पहले फैक्टर्स ऑफ 45 जो मेथड बताया था अभी भाई ने, वैसा ही 1 से स्टार्ट करो, 1 4 4 0, 1 × 45 45 only, isn't it, now 5 1 × 5 5 5 − 5 0, and 45 है, यानी 1 के टेबल में भी 45 आता है, 45 के भी टेबल में 45 आता है, 45 1 इसलिए 1 1 2 के टेबल में, 2 के टेबल में ध्यान में रखना है, अगर 1 प्लेस में 0 2 4 6 8 ऐसे नंबर रहने से वो 2 के टेबल में आते, नहीं तो नहीं, तो भी चेक करके देखो, 45 2 के टेबल में आएगा क्या, 2 2 4 4 − 4 0, नाउ ब्रिंग दिस 5 डाउन, 2 2 4 अगेन वी आर नॉट गेटिंग रिमाइंडर 0, दैट्स व्हाई 2 इज नॉट द फैक्टर ऑफ 45, अंडरस्टूड, नाउ टेक नेक्स्ट थर्ड नंबर 3 से होता के देखो, 3 1 3, अगर ऑड नंबर रहा वहां फिर ऑड नंबर से डिवाइड होता है, नाउ 4 − 3 1, ब्रिंग दिस 5 डाउन, 3 5 = 50, इजंट इट, नाउ वी आर गेटिंग हियर रिमाइंडर 0, 3 भी फैक्टर है 45 और 15 भी फैक्टर है इसके 45, तो यहाँ पर हमें लिखना है 3, 4 के टेबल में आएगा क्या, 4 10 = 40 नहीं आता, 4 के टेबल, 5 के टेबल में 4 के टेबल में नहीं आता है, चेक करो उसमें, 45 4 4 1 = 4, नाउ ब्रिंग दिस 5 डाउन, अगेन 4 1 = 4, 5 − 4 1, इजंट इट, सो नहीं, 5 के टेबल में डायरेक्ट आता, अभी डिवाइड करने की जरूरत भी नहीं है, 5 के टेबल, 5 9 = 45, ठीक है, 5 के टेबल में आया, 6 के टेबल में 45 नहीं आता है, छोड़ देने का, 7 के टेबल में 45 आता है कि नहीं, 7 8 भी नहीं आएंगे शायद, 9 9 5 = 45, 9 आता है, 9 के टेबल में आता है, जैसे हमने 5 के टेबल में किए ना, 45 को किए थे 5 के टेबल में, 5 9 = 45, ठीक है, यानी 5 भी है और साथ में कौन सा है 9, फिर इसके बाद कौन सा है फैक्टर 9 10, अभी उल्टा आ जाओ, यहां तक आया 10 नहीं, 11 है, 11 भी नहीं है, 10 के टेबल में 45 नहीं आता, 11 भी नहीं, 12 13 14 15, ये देखो 15 आया है, 15 के बाद कौन सा 20 22 नहीं आता, फिर बाद में 45 डायरेक्ट, कौन सा 45, तो 1 3 5 9 15 45, ये क्या है, हो गए किसके फैक्टर हो गए 45 के, अभी इसी ढंग से फैक्टर्स ऑफ 90, अभी हम फैक्टर फाइंड करेंगे 90 के, सो एट फर्स्ट यू नोट डाउन दिस वन, वी आर गोइंग टू फाइंड फैक्टर्स ऑफ 90, 1 आता है, 1 लिखना ही पड़ेगा उसमें, क्योंकि 1 के टेबल में कोई भी देखो, 1 9 = 9, ठीक है, 9 − 9 = 0, अभी ये 0, 1 × 0 = 0, ओके, 1 × 90 = 90, वी आर गेटिंग, नो प्रॉब्लम, ना देखो 1 प्लेस में यहाँ 0 है, इसका मतलब ये 2 से भी डिवाइड होगा, देखो करके देखो, 90 को डिवाइड करो 2 से, 2 4 = 8, ठीक है, 9 − 8 = 1, और ये 0, 2 5 = 10, ठीक है, 0 आया रिमाइंडर, इसका मतलब 2 फैक्टर है 90 के, और 45 भी आएगा फिर बाद में 3 के टेबल में, देखो 3 3 = 9 आ सकता है उसमें, 3 3 3 = 9, फिर बाद में ये नीचे 0, 3 0 = 0, ओके, 0 − 0 = 0, यानी 30 भी फैक्टर्स हो गए, 3 और 30 भी आएगा बाद में 3, वैसे चेक करते जाने का, कहां तक जाना है 90 तक, अभी देखो फिर बाद में रिवर्स आएंगे हम, उतना 90 जब तक जाने की जरूरत है रिवर्स आएंगे बाद में, फिर हाँ 90 को 4 से, 4 2 = 8, 1
जीरो, फोर टू जार एट, अगेन रिमाइंडर जीरो में से एट माइनस नहीं होता, तो फिर ये इधर हम इसको काटे टेन हो गया, यहाँ रहा जीरो, ओके एट माइनस टेन माइनस एट टू, ये जीरो नहीं आया तो फोर फैक्टर नहीं है, फाइव, फाइव में जीरो और अगर रहा जीरो नंबर तो फाइव से आता है, नाइनटी को हम फाइव से करेंगे, देखो अभी फाइव वन जार फाइव, फाइव नाइन माइनस फाइव फोर, फिर बाद में लिए नीचे फोर, फाइव एट जार फोर्टी आया, रिमाइंडर जीरो, जहां रिमाइंडर जीरो आता है वो लिखते जाने का एटीन, फाइव फाइव, बाद में हम एटीन भी लिखेंगे, फाइव सिक्स, सिक्स के टेबल में आता है चेक करो उसको, नाइनटी को कभी कभी चेक करना पड़ता है उसको, सिक्स, सिक्स के टेबल में सिक्स वन जार सिक्स, नाइन माइनस सिक्स थ्री, नाउ ब्रिंग दिस जीरो डाउन, सिक्स फाइव जार थर्टी, इसका मतलब सिक्स भी है और फिफ्टीन भी है, ठीक है तो यहां लिख सकते तुम सिक्स, और सेवन के टेबल में आएगा क्या नाइनटी, चेक करो, चेक करो उसमें, नाइनटी को डिवाइड करो सेवन से, सेवन वन जार सेवन, ओके नाइन माइनस सेवन टू, फिर बाद में लिए जीरो, सेवन टू जार फोर्टीन, सेवन थ्री जार ट्वेंटी वन होता था, सेवन टू जार फोर्टी, जीरो माइनस फोर नॉट वन टेन, टेन माइनस फोर सिक्स, यानी सिक्स आ रहा है यहाँ पर, सेवन नहीं है, एट के टेबल में नाइनटी आता है क्या, एट के टेबल में नहीं आता है नाइनटी, नाइन के टेबल में आता है नाइनटी, नाइन टेन जार नाइनटी, हाँ आता है नाइन, टेन के टेबल में भी आता है नाइनटी लिखने का, इलेवन के टेबल में नहीं, इलेवन के टेबल में नाइनटी नहीं आता है, फिर नहीं लिखने का, ट्वेल्व के टेबल में आया क्या रिमाइंडर याद है, सिक्स मिल रहा नहीं है, ट्वेल्व के टेबल में भी नहीं आया, थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन, देखो अभी फिफ्टीन आया, अभी उल्टा आने का, फिफ्टीन है, सिक्सटीन नहीं है, सेवनटीन एटीन है, एटीन भी आया, एटीन फाइव जार नाइनटी, ठीक है बराबर है ना, फाइव वन जार फाइव फोर, हाँ एटीन आता है, नाइनटीन ट्वेंटी ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू नहीं है एकदम, अभी कौन सा आएगा थर्टी, कौन सा आएगा इसके बाद थर्टी, एटीन के बाद थर्टी, थर्टी के बाद फोर्टी फाइव भी है, और फोर्टी फाइव के बाद लास्ट में कौन सा है नाइनटी, ये फैक्टर्स हो गए किसके, अभी वन टू थ्री फाइव सिक्स नाइन टेन फिफ्टीन एटीन थर्टी फोर्टी फाइव और नाइनटी, ये किसके फैक्टर्स हो गए नाइनटी के, समझ में आए इतने हैं, अभी आपको चाहे क्या है कॉमन फैक्टर्स, अब फोर्टी फाइव एंड नाइनटी, अब लिखने का कॉमन फैक्टर्स, फैक्टर्स ऑफ फोर्टी फाइव एंड दूसरा नंबर कौन सा है फोर्टी फाइव एंड नाइनटी, नाइनटी आर, कॉमन का मतलब सेम, यहां वन देखो यहां वन है यहां पर भी वन है, ठीक है अंडरलाइन करो या फिर सर्कल भी कर सकते, यहां टू है लेकिन यहां टू नहीं है, नहीं है यहां थ्री है, यहां पर देखने का दोनों में अगर रहे तो ये अंडरलाइन करने के, नहीं तो नहीं, थ्री थ्री है, फाइव है क्या यहां पर है, दोनों में फाइव भी है, नाइन है यहां पर भी नाइन है, ठीक है उसको भी अंडरलाइन की नाइन को, और फिफ्टीन यहाँ पे इधर है क्या, हाँ फिफ्टीन फिफ्टीन भी है, फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव ये भी है, यानी क्या क्या कॉमन फैक्टर हो गए, ये पूरे हो गए वन थ्री फाइव नाइन फिफ्टी नाइन फोर्टी फाइव, देर फोर कॉमन फैक्टर्स ऑफ फोर्टी फाइव एंड नाइनटी आर वन कॉमा थ्री कॉमा फाइव कॉमा नाइन कॉमा फोर्टी नाइन कॉमा फिफ्टीन एंड फोर्टी फाइव, फिफ्टी नाइन वन फोर्टी फाइव, समझ में इतने हैं कॉमन दोनों में, और एक दो तीन चार पांच छह नंबर आ रहे हैं, तो इस ढंग से हमें करना है सॉल्व, फिर अपने करना पड़ेगा पहले फिर बाद में उसका कर लेगा, अंडरस्टूड ट्राई टू डू टू और थ्री टाइम्स रिविजन यू विल अंडरस्टैंड देन राइट। नाउ बिफोर स्टडिंग थर्ड एग्जाम्पल एट फर्स्ट वी विल स्टडी प्राइम नंबर एंड कंपोजिट नंबर, व्हाट डू यू मीन बाय प्राइम नंबर, डेफिनेशन नंबर विच हैज एग्जैक्टली टू फैक्टर, एग्जैक्टली हाउ मेनी फैक्टर टू फैक्टर्स, नंबर विच हैज एग्जैक्टली टू फैक्टर्स आर कॉल्ड प्राइम नंबर, जिस नंबर के सिर्फ दो ही फैक्टर मिलते हैं वैसे वाले नंबर को क्या कहते हैं यहाँ पर प्राइम नंबर, फॉर एग्जाम्पल कोई भी नंबर हो सकता है वन डिजिट टू डिजिट का, अब यहाँ मैंने लिया है वन डिजिट सिंगल डिजिट सेवन, अब इसको चेक कर रहा है सेवन को प्राइम है या कंपोजिट है, अब फैक्टर फाइंड करो सेवन के फैक्टर्स ऑफ सेवन आर, किस किस टेबल में आता है सेवन, वन टू के टेबल में नहीं आता नहीं लिखने का, थ्री भी नहीं आता फोर भी नहीं फाइव नहीं सिक्स नहीं सेवन, यहाँ कितने फैक्टर हो गए सेवन के दो वन एंड सेवन, इसलिए ये सेवन कौन सा हो गया नंबर प्राइम नंबर, ऐसे बहुत सारे नंबर हम चेक करना पड़ेगा बाद में, ठीक है समझ में आया, जहां पे जिसके दो ही फैक्टर मिलते हैं वैसे वाले नंबर को कहा जाता है कौन सा नंबर प्राइम नंबर। नाउ कंपोजिट नंबर इसके अपोजिट पे, जहां पर दो से ज्यादा फैक्टर मिलते हैं वैसे वाले नंबर को कहते हैं यहाँ पर कंपोजिट नंबर, नंबर विच हैज मोर देन, मोर यानी दो से ज्यादा, मोर देन टू फैक्टर्स, नंबर विच हैज मोर देन व्हाट
टू फैक्टर, अगर दो से ज्यादा फैक्टर मिलते हैं तो नंबर कहते हैं कौन सा नंबर, कंपोजिट नंबर। फॉर एग्जांपल 12, अभी हमें चेक करना है 12 कौन सा नंबर है, प्राइम है या कंपोजिट। फैक्टर्स ऑफ 12 किस किस टेबल में आता है देखो, अभी 1 के टेबल में आता है 12, 2 के टेबल में 12 आता है, 2 6 जा 12 आता है 2 के टेबल में, 3 के टेबल में आता है, 3 4 जा 12 आता है, 3 के टेबल में भी आया है 12 लिखने का, 4 के टेबल में आता है 12, 4 3 जा 12 आता है लिखने का 4, 5 के नहीं, 5 के टेबल में 12 नहीं आता तो नहीं लिख देगा, 6 के टेबल में 6 2 जा 12 आता है 6, 7 8 9 12 तक जाना है 8 9 10 11 12 लास्ट में 12, कितने हो गए 1 2 3 4 5 6 हो गए, वैसे फैक्टर किसके 12 के, यानी 2 से ज्यादा हो गए, 2 से ज्यादा हो गए ना, इसलिए ये 12 के उनसे नंबर बना है कंपोजिट नंबर। सो अंडरस्टूड द डिफरेंस इन बिटवीन प्राइम नंबर एंड कंपोजिट नंबर, सो नोट डाउन दिस वन। नाउ थर्ड एग्जांपल, राइट ऑल द प्राइम नंबर नंबर्स बिटवीन 5 एंड 30, 5 और 30 के बीच के हमें प्राइम नंबर फाइंड करना है। तो प्राइम नंबर बिटवीन 5 एंड 30 आर एज फॉलो, 5 कौन सा नंबर हो गया प्राइम नंबर, इसके बीच के चाहिए दोनों के, 5 प्राइम नंबर है ठीक है क्योंकि इसके दो ही फैक्टर आते हैं, 6 के फैक्टर 2 से ज्यादा आते क्योंकि 1 के टेबल में 6 आता है, 2 के टेबल में भी 6 आता है, 3 के टेबल में भी और 6 के टेबल में, इसलिए 6 हो गया कंपोजिट नंबर ठीक है। 7 जब भी मैंने फाइंड पर 7 के फैक्टर कितने आते हैं, 2 ही आते हैं इसलिए 7 आता है, 8 प्राइम नंबर नहीं है, 9 भी नहीं, 10 11 के दो ही फैक्टर आएंगे तो फिर 11 12 के ज्यादा आते हैं तो कंपोजिट हुआ, 13 के दो ही आएंगे फैक्टर फाइंड करेंगे, 13 है, 14 नहीं है, 15 भी नहीं, 16 भी नहीं, 17 भी नहीं, 17 हो सकता है प्राइम नंबर क्योंकि इसके दो ही फैक्टर आते हैं 17 के, 18 19 के दो आएंगे उसमें, 20 नहीं है, 21 ऐसे 30 तक जाना है, 21 भी नहीं आता प्राइम नंबर, 23 आएगा उसमें, 23 के बाद 24 25 26 27 28 29 तो ये नंबर और 30 का कंपोजिट है तो ये नंबर हुए 5 एंड 30 के बीच में प्राइम नंबर कौन से हुए 7 11 13 17 19 23 एंड 29 तो ये वाले नंबर हो गए कौन से नंबर हो गए प्राइम नंबर। सो अंडरस्टूड, सो नोट डाउन दिस वन। नाउ फोर्थ एग्जांपल, लुक दैट कंप्लीट द फॉलोइंग फैक्टर ट्री, ऐसे वाले डायग्राम को कहते हैं फैक्टर ट्री। फॉर एग्जाम्पल यार 75 एंड यार गिवन 5, तो इसका मतलब यहाँ कौन सा नंबर आता है यहाँ और यहाँ, हमें तीन नंबर भरना है यहाँ पर, इसको 75 को डायरेक्ट यहाँ पर नंबर कौन सा दिया है 5, तो 5 से ही डिवाइड करने का, हाँ डिवाइड करो इसको, 5 1 5 7 माइनस 5 2, नाउ ब्रिंग दिस 5 डाउन, 5 5 25 वी आर गेटिंग हियर रिमाइंडर 0, इसका मतलब 15 फैक्टर है किसके 75 के, 5 भी है और साथ में 15, तो यहाँ लिखने का 15 यानी 5 × 15 = 75 और 15 × 5 = 75 अंडरस्टूड। अब 15 किसके टेबल में आएगा, 2 के टेबल में तो नहीं आएगा 15, फिर 3 के टेबल में आता है 15 आता है, 3 5 15 हम डायरेक्ट लिख सकते हैं, 3 5 15 तो ये वाले हो गए 5 × 15 = 75 3 × 5 = 15 समझ में आया ऐसा। नाउ नेक्स्ट फिफ्थ एग्जांपल, राइट ऑल द ऑड नंबर्स बिटवीन 70 एंड 150 70 ऑड नंबर एक इवन है बिकॉज यहाँ 0 है वंस में, यहाँ पर भी 0 है, 150 भी आंसर इवन, यानी 70 और 150 के बीच के ऑड नंबर हमें लिखना है। ऑल द ऑड नंबर क्वेश्चन ओनली रिटर्न, ऑल द ऑड नंबर बिटवीन 70 एंड 150 आर एज फॉलोज, 71 ऑड नंबर हुआ, एक छोड़ के एक 73 75 ये ऑड नंबर है, 72 नहीं है ऑड नंबर इसलिए नहीं लिखने का, 73 फिर 74 नहीं 75 77 कॉमा, इसे कॉमा कॉमा ऐसे लिखते जाना है कहाँ तक 149 तक कम से कम, 79 81 83 85 87 89 91 93 95 97 99 100 101 103 105 107 103 105 126 137 138 149 147 149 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
है 70 and 150, तो इतने नंबर्स हो गए उसके बीच के, किसके बीच के 70 and 150 सबने आया। और सिक्स क्वेश्चन में राइट ऑल द इवन नंबर बिटवीन 131 and 157
131 और 157 के बीच के इवन नंबर लिखना है. ऑलरेडी ये 131 यहाँ वन प्लेस में वन है तो ऑड नंबर है, यहाँ पर भी है ऑड नंबर है, तो इसके बीच के इवन नंबर जैसा 132 कामा 134 136 ऐसा 156 तक जाना होगा तुमको. ठीक है, दैट एग्जांपल 6 विल बी होमवर्क फॉर यू. सो अंडरस्टूड? सो नोट डाउन दिस वन. नाउ होमवर्क, टेक्स्ट बुक पेज नंबर 271. ओपन योर टेक्स्ट बुक पेज नंबर 271, फर्स्ट पेज ऑफ सेकंड लेसन 271. ओके, नाउ यू आर गिवन राइट प्रॉपर्टीज ऑफ फैक्टर्स एंड मल्टीपल्स. प्रॉपर्टीज ऑफ फैक्टर्स एंड मल्टीपल, ये पूरे पॉइंट लिखना है, इवन और ऑड नंबर का भी सब कुछ, ये पूरे यहां से यहां तक लिखना है आपको. ठीक है, उसके बाद टेक्स्ट बुक पेज नंबर 272, टर्न योर पेज, पेज नंबर 272. डू यू रिमेम्बर? ऑलरेडी बाय वन एग्जांपल आई एक्सप्लेन. नाउ फ्रॉम फर्स्ट क्वेश्चन, फाइंड आउट ऑल द फैक्टर्स ऑफ द फॉलोइंग नंबर. 75 मैंने एक्सप्लेन किया है, वैसे ही आपको फाइंड करना है 108 बी का, फर्स्ट का बी, उसी ढंग से सेकंड का बी, उसी ढंग से फोर्थ, थर्ड का हो गया मैंने बताया, फोर्थ का बी, एक एक ए करके दिया मैंने. ठीक है, फिफ्थ का मैंने करके दिया था, उसमें ऑड नंबर फाइंड करना था. नाउ इन क्वेश्चन नंबर 6 व्हाट इट इज आस्क, राइट ऑल द इवन नंबर बिटवीन, इवन नंबर फाइंड करना है किसके बीच के, 131 एंड 100 ऑलरेडी आई एक्सप्लेन दिस ऑल्सो एंड 157, तो इवन नंबर 132 इवन, फिर 134. ठीक है, ऐसा जाना है, कम से कम आपका आएगा 156 तक आएगा उसमें, तो ट्राई करो इसको सिक्स वाला भी. सो ट्राई टू सॉल्व दिस एग्जाम्पल्स. ओके.